Everyone, welcome back to Moni Education Point. Today we will learn about sound of U. आज हम U sounds के बारे में यानी U की ध्वनि के बारे में जानेंगे। इंग्लिश में 5 वॉवल्स हैं, जैसे कि आप लोगों को पता है इंग्लिश में 5 वॉवल्स होते हैं A, E, I, O, U। हमने इससे पिछले वीडियो में आपको A, E, I, O के बारे में, इनकी ध्वनि के बारे में जाना। इस वीडियो में हम सीखेंगे U के बारे में, यानी U की ध्वनि की क्या साउंड्स हैं उनके बारे में जानेंगे। जब यू किसी वर्ड में आता है तो उसको 4 अलग अलग तरीके से प्रोनाउंस किया जाता है। आइए देखते हैं। कहीं पे हम ऊ, कहीं पे अ, कहीं पे यो, कहीं पे यू का साउंड्स हमें वर्ड्स में आता है। चलिए देखते हैं कहाँ कहाँ पे। पहला है हमारा यू का साउंड्स, यू है और उसका साउंड्स क्या आ रहा है ऊ, यानी वर्ड्स हैं उनमें किसका साउंड्स आएगा, यू का साउंड्स आएगा ऊ। देखते हैं जैसे पुश, तो क्या है पुश, साउंड्स क्या आया यहाँ पे ऊ, प ऊ श ह, पुश। पुल, प ऊ ल पुल। फुल, फ ऊ ल फुल। बुलेट, साउंड्स ऊ, बुलेट। बुश, फ्रूट। रूल, र ऊ ल अ, रूल, बुल। रायपुर, नेक्स्ट हमारा रायपुर, रायपुर साउंड्स क्या आया यहाँ पे, यू का साउंड्स आ रहा है अ, पुर। फूड, रूट, ब्लू, फ्लू, ग्लू। देखिए जब हम वर्ड्स को पढ़ रहे हैं तो हमारा यू का साउंड्स ऊ में आ रहा है, ब्लू, सूट, फुश। तो इन सारे में जो वर्ड्स हैं इनमें यू का साउंड्स कैसे आया, ऊ का। अब नेक्स्ट देखते हैं हमारा यू का साउंड्स अ। यहाँ पे इन वर्ड्स में यू का साउंड्स कैसे आ रहा है अ का, जैसे रन, र अ न रन। सन, स अ न सन। कप, क अ प कप। कट, क अ ट कट, डक। गम, बन, जग। तो इन सब में कैसा साउंड्स आ रहा है, अ का साउंड्स आ रहा है। रब, टब, मग, M U G। तो क्या बोलेंगे, म अ ग मग। तो यहाँ पे यू का साउंड कैसे आया, अ का। नेक्स्ट है लक, हट, बट, स्लग, नट, ड्रम, ड र अ म ड्रम। बस, श्रग, शट, बल्ब, अटर। नेक्स्ट अंडर, साउंड्स यहाँ पे यू है लेकिन साउंड्स क्या आ रहा है अ, अंडर। अर्जेंट, अगली, अनलॉक। अम्ब्रेला, अ अम्ब्रेला, यू है लेकिन साउंड्स अ, अम्ब्रेला यू है लेकिन साउंड्स क्या आएगा अप। अपसेट, अंपायर, अनलेस। नेक्स्ट सक्सेस, अंकल, अनहैप्पी। यहाँ पे यू है तो इनके साउंड्स कैसे आ रहे हैं, अ का साउंड्स आ रहा। तो कुछ वर्ड्स में हमें यू का साउंड कैसा सुनाई देता है अ। अब नेक्स्ट हमारा यहाँ पे यू का साउंड हमें कैसा सुनाई देगा, यू। जैसे कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनमें हमें यू का साउंड सुनाई देता है, यू हमें यो का साउंड्स में सुनाई देता है, उसकी यो की ध्वनि आती है, जैसे क्योर, श्योर, टेन्योर, एल्योर, राइट। अब नेक्स्ट है, अब यू का साउंड्स कहीं कहीं पे यह यू वाला साउंड्स आता है, जैसे यूज, यहाँ पे यू का यू, यूज। यूनियन, ट्यूब, यूनिटी, ड्यूटी, लास्ट है यूनिफॉर्म। तो दीज वर्ड्स आर साउंड ऑफ यू। तो आई होप कि आप सबको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल।